Hello, my dear students. Hope you all are well and safe at your home by following the rules that are given by our Honorable Prime Minister Narendra Modi to fight against the coronavirus. So, in this time, in this duration, today I'm here in front of you taking the poem number first from class 9th, and the name of the poem is The Road Not Taken. That is written by very famous poet, and the name of the poet is Robert Lee Frost. Let's start the poem. Class 9th poem first, and the name of the poem is The Road Not Taken. That is prepared by Garima Sharma, that's me. So before starting the poem, I'm just going to tell you, here in these slides I tried to sum up all the things that I could possible to arrange all the things in this slide so that all the things will be easy and understandable for you. So let's see. In the first slides, the content, that means how many things, how many parts we are going to study in this poem. Okay. So the first is objectives. Objectives means uddeshya hai, ki is poem ko padhane ke uddeshya kya hai. Second is introduction about the poet ka introduction aapko diya jayega. Second is about, third is about the poem ke baare mein. And the fourth point is key points means ki jo main points hai, mahatvapurna bindu jinko bolte hain, key points. Then poetic devices, and after that home assignment I prepared for you, my dear students. So at very first, let's see the objectives of the poem. General objective, that means वो general objective जिसको आप बोलते हैं साधारण उद्देश्य जो हर किसी poem में आपको मिलेंगे. To introduce the students to Robert Frost celebrated poem, कि students को यानी कि आपको Robert Frost की poem के बारे में, ये जो poem है The Road Not Taken, इसके बारे में बताना. Explore the theme of the poem, कि poem का आखिर theme क्या है, किस उद्देश्य पे ये लिखी गई है, क्या इस किस उद्देश्य पे आधारित है. ठीक है. स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, कि वो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, दैट मीन्स कि विशिष्ट उद्देश्य इसके क्या हैं. स्टूडेंट्स विल राइट पर्सनल रिस्पॉन्सेज इन अ जर्नलिंग फॉर्मेट दैट विल हैव देम रिविजिट अ सिग्निफिकेंट चॉइस दे हैड टू मेक इन देयर लाइफ. दैट मीन्स इस पोएम से इंस्पायर्ड होके या इस पोएम को समझ के आप खुद डिसीजन लेने में किस तरह से सक्षम हो सकते हैं. ओके okay? Next, so here is Mr. Robert Lee Frost. Okay, he is very famous American poet. About the poet, date of birth 26th March 1874, San Francisco, वहाँ पर ये पैदा हुए थे. Date of death 1963 Boston, Massachusetts. He was an American poet who was much admired for his depictions of the rural life of New England. यानी कि वहाँ पे rural life से ये inspired होके इन्होंने काफ़ी poems लिखी हैं. Okay, next. About the poem. Poem के बारे में, यानी कि poem को explain करने से पहले एक summary मैंने यहाँ पे बना दी है, कि उस summary को थोड़ा आपको explain कर दिया जाए. This poem talks about the choices one has to make in his life, कि इस poem में आपको ये बताया जाएगा कि किस तरह से लाइफ में, जैसे कि बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने हैं और कभी कभी बहुत मुश्किल हो जाता है दो ऑप्शंस के बीच में, दैट मीन्स सेलेक्ट करना, चूज़ करना कि आपको कौन सा ऑप्शन लेना चाहिए, विच ऑप्शन यू शुड सेलेक्ट. So that is very difficult thing sometime, and especially when you pass your 10th class after that. So you should go with maths, should I go with maths or should I go with biology. So this is the thing. So such type of, because I'm just giving the example according to your age. So here the poet was confused to prepare the choice, to take the choice, to select the choice in the form of path here. ओके, एंड देयर कंसिक्वेंसेज, और उसके क्या परिणाम फिर आते हैं, कि क्या चॉइस आप लाइफ में करते हैं, कि आपके सामने अगर दो ऑप्शन हैं उनमें से अगर आप एक चूज़ करते हैं तो उसके आगे क्या नतीजे आपको मिलते हैं. वन डे वाइल वॉकिंग इन अ वुडेड एरिया फुल ऑफ ट्रीज द पॉइंट कम्स टू अ प्लेस वेयर ही हैज़ टू डिसाइड विच रोड. एक बार एक जंगल में पॉइंट जाता है,
तो वहाँ पे उसके सामने जाते हुए रास्ते में, यानी कि जंगल में जब वो चला जाता है, तो दो रास्ते सामने आते हैं जो डिवाइड हो रहे थे, डाइवर्स मीन्स डिवाइड हो रहे होते हैं. तो वहाँ पे जाके पॉइंट कंफ्यूज हो जाता है कि अब मुझे कौन से रास्ते पे जाना चाहिए. ठीक है, तो वहाँ पे उसे काफ़ी देर तक खड़ा हुआ वो सोचता रहता है. बाद में फिर वो एक रास्ता सेलेक्ट कर लेता है, और उस रास्ते को सेलेक्ट करने से उसके लाइफ में बहुत सारे जो चेंजेस होते हैं वो आपके साथ दैट मीन जो उसका एक्सपीरियंस है उसको वो आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रहा है. टू अ प्लेस वेयर ही हैज़ टू डिसाइड विच रोड ही शुड टेक ही स्टार्ट डिबेटिंग ओवर द चॉइसेस. यानी कि एक डिबेटिंग मीन्स कि ये सोचने लगता है कि डिबेटिंग की जब डिबेट होता है क्या, प्रतिस्पर्धा, यानी दो चीज़ों के बाद में डिबेट, दो चीज़ों के बीच में जो एक कंपटीशन टाइप से, कि कंपटीशन यहाँ पे क्या मतलब प्रतिस्पर्धा कि इसको लें उसको लें, एक असमंजस जिसको बोलते हैं उसमें ऊपर जाता है. ही स्टार्ट्स डिबेटिंग ओवर द चॉइसेस एज ही रियलाइजेस ही कैन नॉट वॉक ऑन बोथ. सपोज अब आप या तो टेंथ के बाद जस्ट लाइक कि अब तो ऑप्शन PCBM का है, लेकिन कभी कभी होता है कि अगर आप ट्वेल्थ भी कर लेते हैं तो या तो आर्ट स्ट्रीम में जाएं या साइंस स्ट्रीम में जाएं, एक साथ दोनों स्ट्रीम में जाना पॉसिबल नहीं है. ठीक है, तो दोनों तो आप चॉइस नहीं कर सकते. तो हेयर आई एम गिविंग एग्जांपल अकॉर्डिंग टू यू. तो ऐसे ही एक साथ दोनों रास्ते पे जाना तो पॉसिबल नहीं है. तो जो पॉइंट है यहाँ पे वो एक रास्ता सेलेक्ट करता है, और ही डिसाइड टू टेक द सेकेंड पाथ विद द इंटेंशन टू ट्रैवलिंग ऑन द फर्स्ट सम अदर टाइम इन फ्यूचर. वो ये सोच के पहले रास्ते को, यानी कि वो इसमें जो दूसरे वाला होता है उसको सेलेक्ट कर लेता है, और पहले वाले को ये सोच के छोड़ देता है कि इस रास्ते को किसी और दिन हम फॉलो कर लेंगे. लेकिन शायद वो कभी उस रास्ते पे आ ही नहीं पाता, क्योंकि एक रास्ता दूसरे से आगे जुड़ता चला जाता है. दैट मीन्स लाइफ में जो आपके डिसीजन होते हैं एक दूसरे से जुड़ते चले जाते हैं. तो वापस दोबारा से वो जो आपने रास्ता पीछे छोड़ दिया है उस पे आना मुश्किल हो जाता है. इस पोएम को ध्यान से समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा डीप मीनिंग की ये पोएम है. तो ये आपकी पोएम है, सी दिस इज योर पोएम, द रोड नॉट टेकन बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट. टू रोड्स डाइवर्ज इन अ येल्लो वुड. दो रास्ते, दो रोड जो कि एक येल्लो वुड, येल्लो वुड यहाँ पे क्योंकि जो ट्रीज का कलर है यहाँ पे, जो उनकी लीव्स हैं फ्लावर्स हैं येल्लो दिखाए हैं, तो उसमें डाइवर्स हो रही थी. एंड सॉरी, लेकिन मुझे खेद है, आई कुड नॉट ट्रैवल बोथ, कि मैं दोनों पे एक साथ तो नहीं चल सकता. एंड बी वन ट्रैवलर, क्योंकि एक पे ही मुझे चलना है. लॉन्ग आई स्टूड, मैं बहुत देर तक खड़ा हुआ सोचता रहा कि मुझे कौन से रास्ते पे जाना चाहिए. एंड लुक्ड डाउन वन एज फार एज आई कुड, और मैंने दूर तक, यानी कि खड़ा होकर मैंने दूर तक देखा कि कितने दूर तक मुझे साफ दिखाई दे रहा था कि हाँ ये रास्ता मेरे लिए सही रहेगा. टू वेयर इट बैंड इन द अंडरग्रोथ, और वहाँ तक मैंने देखा जहाँ तक कि वो रास्ता मुझे ओझल होता हुआ नहीं दिखाई दिया. देन टुक द अदर, फिर मैंने दूसरे वाला, यानी कि दो रास्ते थे, पहले को छोड़ के उसने जो दूसरे वाला था उसको चुना. एज जस्ट एज फेयर, क्योंकि मुझे लगा कि यही मेरे लिए सही रहेगा. एंड हैविंग परहैप्स द बेटर क्लेम, यानी कि मुझे लगा ये मेरे लिए सही होगा. बिकॉज इट वॉज ग्रासी, ग्रासी यानी हरा भरा दिख रहा था. एंड वॉन्टेड वियर, वॉन्टेड वियर का यहाँ पे मतलब है जिसे देख के लग रहा था कि हाँ इसको मुझे हायर कर लेना चाहिए, अपना लेना चाहिए, यानी कि इस रास्ते को मुझे सेलेक्ट कर लेना चाहिए. दो एज फॉर दैट द पासिंग देयर, जबकि जब मैं उस पर गुजर रहा था, हैड वॉन्ट देम रियली अबाउट द सेम, मुझे लग रहा था कि ज़्यादा तो मुझे डिफरेंस इसमें ऐसा कुछ नज़र आ नहीं रहा. एंड बोथ दैट मॉर्निंग इक्वली, मॉर्निंग का यहाँ पे मीनिंग जो है एक उम्मीद और आशा से है. ठीक है, इक्वली ले इन लीव्स नो स्टेप हैड ट्रोडन ब्लैक, और यानी कि मैं उस उम्मीद से, यानी कि मैं ये सोच रहा था कि जिस रास्ते पे मैं जा रहा था कि वहाँ पे जो लीव्स हैं, ट्रोडन ब्लैक ये न्यू वर्ड है यहाँ पे, कि वहाँ पे जो पत्तियाँ थी वो कुचली हुई नहीं थी. ट्रोडन मतलब कुचला जाना, स्मैश हो जाना आपके पैरों से, और ब्लैक यानी कि कुचल के जो काली पड़ जाती हैं. ओ आई केप्ट द फर्स्ट फॉर अनदर डे, तो मैंने ये सोचा कि चलो पहले वाले रोड को किसी और दिन हम ले लेंगे. येट नोइंग हाउ वे लीड्स ऑन टू वे, ये जानते हुए कि कैसे एक के बाद दूसरी रोड आती चली जाएगी और शायद मेरा वापस आना मुश्किल हो जाएगा. आई डाउटेड इफ आई शुड एवर कम बैक, मुझे ये संदेह था कि पता नहीं मैं वापस लौट के आऊँगा या नहीं. आई शैल बी टेलिंग दिस विद अ साई, और ये जो सारी बात है मैं एक साई, यहाँ पे गहरी सांस यानी कि रिलैक्स वाले चैन की सांस के साथ मैं किसको बताऊँगा,
समवेयर एजेस एंड एजेस, यहाँ पे एजेस और एजेस जो वर्ड है वो आपकी जनरेशन आफ्टर जनरेशन के लिए, जैसे कि अभी पॉइंट एक यंग एज में है और जब वो बूढ़ा हो जाएगा तो वो अपनी जनरेशन आफ्टर जनरेशन को अपनी ये स्टोरी ज़रूर बताएगा कि कैसे मेरे सामने दो रास्ते थे और मैंने रास्ते का यहाँ पे क्या मतलब है, यहाँ पे रास्ते जो हैं, ये जो दो रोड हैं, ये लाइफ के डिसीजन से कंपेयर किया गया है। तो यहाँ पे जो कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज़ हो रही है, यहाँ पे मेटाफर यूज़ हो रही है, ठीक है। देन टू रोड्स, क्या बताऊंगा मैं उनको, टू रोड्स डाइवर्ज इन अ वुड, ये लाइन फिर से रिपीट्स हो गई है, स्टार्टिंग वाली ये रिपीट है यहाँ पे, टू रोड्स डाइवर्ज इन अ वुड, मैं उनको ये बताऊंगा कि मेरे सामने दो ऑप्शन आए थे, दो रास्ते यानी दो रोड यानी कि लाइफ के डिसीजन मेरे सामने आए थे इन द फॉर्म ऑफ रोड, ठीक है। एंड आई टुक द वन लेस ट्रेवल्ड, जबकि मैंने दूसरे वाला चुना रास्ता, क्यों, क्योंकि मुझे लगा पहला तो कॉमन है, सब जाते रहते हैं, ठीक है, इस पे किसी और दिन चला जाऊंगा, तो मैंने दूसरे वाला चुना, मुझे लगा कि कुछ अलग होगा, और एंड दैट हैज़ मेड ऑल द डिफरेंसेस। और वैसे मुझे चलने में तो ऐसा नहीं लगा था जब मैं उससे गुजर रहा था, लेकिन जब मैं उस रास्ते को मैंने पार कर लिया, फिर एक के बाद एक रास्ते उससे जुड़ते चले गए और मेरी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आ गए, ठीक है। सो दिस वॉज द एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम। नेक्स्ट, नाउ की पॉइंट्स, दैट मीन्स ऑन वॉट पॉइंट्स, जो फोकस पॉइंट्स होते हैं, किस पे हम फोकस करने इसमें जा रहे हैं, कुछ तो हमने कर लिए और कुछ जो रह गए हैं वो हम इसमें कर लेंगे, क्लियर। हियर द पोएट टेल्स अस द डिलेमा, डिलेमा होता है दुविधा, ठीक है, दैट वी, कि असमंजस में पड़ जाना, दैट वी फेस इन आवर लाइफ मेनली बिटवीन टू ऑप्शन इन द फॉर्म ऑफ टू रोड्स, कि कभी कभी यहाँ पे पोएट ने ऑप्शंस को रोड से कंपेयर कर दिया है कि दो ऑप्शन आपके सामने है लेकिन समझ नहीं आता कि कौन सा सेलेक्ट करें, ठीक है। नेक्स्ट, हाउ द पोएट चूजेज हिज सेकेंड पाथ टू मूव अहेड लीविंग फर्स्ट वन फॉर द फ्यूचर, और किस तरह से पोएट ने दूसरे पाथ को सेलेक्ट किया पहले वाले को फ्यूचर के लिए छोड़ते हुए, ये कह के कि चलो पहले वाला फ्यूचर में किसी और टाइम कर लेंगे, किसी और टाइम उस पर चले जाएंगे। देन ही चूजेज लेस ट्रेवल्ड रोड, उसने उस रोड को सेलेक्ट करा जहाँ पे पत्तियाँ ट्रोडन ब्लैक यानी कुचली हुई नहीं थी, ग्रासी लग रहा था, भाई जंगल का वो एरिया कौन सा ग्रासी होगा, जहाँ पे चलते हैं तो वहाँ पे देखा होगा आपने ट्रैक बन जाता है जिसको हम पगडंडी बोलते हैं, वो बन जाता है, यानी कि वो लगा कब ऐसा दिखता है कि वहाँ पे लोग लगता है कि चलना फिरना ज़्यादा होगा, तो उसने लेकिन उस सिंपल फर्स्ट वाली रोड उसे लग रही थी कि सिंपल है, लेकिन उसने दूसरे वाला रास्ता चुना ये सोचते हुए कि शायद इस पे चलने में कुछ अलग ही एक्सपीरियंस होगा, ठीक है। ही चूजेज लेस ट्रेवल्ड रोड टू गेट डिफरेंट एक्सपीरियंस इन हिज लाइफ, कि शायद कुछ अलग डिफरेंस मुझे मिल जाए। ही थिंक्स दैट ही विल मूव ऑन द फर्स्ट रोड ऑन एनी अदर डे, बट मे बी इट इज़ नॉट पॉसिबल टू कम बैक अगेन ऑन द फर्स्ट रोड एज इट लीड्स टू अनदर वन, क्योंकि एक के बाद एक चीज़ें आगे जुड़ती चली जाती हैं, लाइफ के जो आपके डिसीजन होते हैं फिर आप उनमें आप कह सकते हो उलझते चले जाते हो या आगे बढ़ते चले जाते हो, इट्स अप टू यू कि आप उन चीज़ों को कैसे डील करते हो। कहने का मतलब है कि दोबारा आप उस रोड पे उस वापस उस जगह पे नहीं आ सकते जो आप पीछे छोड़ आए हैं, ठीक है। ही थिंक्स दैट ही विल शेयर हिज जर्नी टू जनरेशन आफ्टर जनरेशन, कि वो सोचता है पॉइंट कि वो जो अपनी जर्नी है जो उसने उस रोड पे वो जो सफ़र उसने तय किया है कि वो जनरेशन आफ्टर जनरेशन जो उसकी पीढ़ियाँ आती रहेंगी पीढ़ी दर पीढ़ी को वो अपनी बातें बताता रहेगा कि कैसे उसने लाइफ में डिसीजन लिया था। देन पोएटिक डिवाइसेस, पोएटिक डिवाइसेस आपको मालूम है पोएटिक डिवाइस, कोई भी पोएम पोएटिक डिवाइसेस के बिना तो हो ही नहीं सकती है, वी कांट इमेजिन द पोएम विदाउट पोएटिक डिवाइसेस। सो हेयर वेरी फर्स्ट एज आई टोल्ड यू मेटाफर, यहाँ पे कंपेरिजन किया गया है, सी द पोएम रिवॉल्व्स अराउंड द मेटाफर कंपेयरिंग द डिसीजंस वी मेक ऑन द जर्नी ऑफ द लाइफ टू अ फॉर्क इन द रोड, यानी कि रोड फोर्क इन द रोड यानी कि जो दो रास्ते रोड पे जो डिवाइड हो रहे हैं उस फॉर्म में यहाँ पे लाइफ के डिसीजन का कंपेयर किया गया है। और क्योंकि डायरेक्ट डिसीजन है जो लाइफ के जो डिसीजन है जो दो ऑप्शन होते हैं ऑप्शन जो होते हैं उनको रोड का नाम दिया गया है, इसलिए यहाँ पे मेटाफर यूज हुआ है। जस्ट एज वी मस्ट डिसाइड विच रोड टू टेक वैन ट्रैवलिंग इन ऑर्डर टू अराइव एट अ लोकेशन, तो ये सारा इसी के बारे में देख लीजिएगा, ठीक है। मेन क्या है कि यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं लाइफ के वो रोड के फॉर्म में दिए हुए हैं, सॉरी। देन सिंबलिज्म, सिंबलिज्म होता है कि सिंबल्स का यूज़ करके जब आपको चीज़ें बताई जाती हैं, एक यहाँ पे रोड्स लिया है, रोड्स का बहुत ज़्यादा इन्होंने एक सिग्निफिकेंट रोल यहाँ पे रोड ने प्ले किया, क्योंकि रोड्स क्या है यहाँ पे आपके लाइफ के डिसीजंस, द रोड्स आर सिंबलिक ऑफ द पाथ वी टेक इन लाइफ, यानी कि रोड्स आर द सिंबलिक
ऑफ द पाथ्स, यानी कि पाथ्स, पाथ्स मीन्स यहाँ पे डिसीजन जो आप लेते हैं, हम लेते हैं अपने लाइफ में. एवरी रोड लीड्स टू अ स्पेसिफिक प्लेस एंड द नेचर ऑफ वंस डेस्टिनेशन डिपेंड्स, यानी कि जो भी हम चॉइस लेते हैं, जो भी हम रास्ता या ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, उस पर हमारी डेस्टिनेशन यानी कि उस पर हमारी किस्मत यानी कि डिपेंड होती है. ठीक है, एंटायरली पूरी तरीके से ऑन द डिसीजन दैट आर मेड, जो भी डिसीजन लिए जाते हैं उसी पर हमारा आगे भाग्य निर्धारित हो जाता है. वी डोंट जस्ट अराइव एट अ लोकेशन, वी मेक अ सीरीज ऑफ चॉइस दैट लीड्स अस देयर, यानी कि यहाँ पे एक लोकेशन नहीं बताई है, यहाँ पे एक सीरीज है चॉइस की जो कि आपको आगे दूसरी चीज़ों से जोड़ देती है. मॉर्निंग, मॉर्निंग का यहाँ पे क्या मीनिंग बताया, एक होप, न्यू बिगनिंग एंड द एंडलेस पॉसिबिलिटीज द डे अहेड हैज़ टू ऑफर. मॉर्निंग यानी कि इस उम्मीद से, इस होप से, इस आशा से वो आगे बढ़ता है कि शायद इस रोड को चुनने से मेरी लाइफ में कुछ नया चेंज होगा. देन अगेन थर्ड पोएटिक डिवाइस है यहाँ पे आपकी येल्लो. येल्लो वर्ड यहाँ पे कलरिंग ऑफ द वुड्स इज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द लाइट, होप एंड प्रॉमिस, एक नई प्रॉमिस यानी कि एक आपके जीवन में उम्मीद, लाइट, प्रकाश और एक वादा, एक उस चीज़ को ये वर्ड सिंबल यहाँ पे मतलब शो कर रहा है. दैट द स्पीकर इज स्टैंडिंग बिफोर हिज बिफोर हिज फ्यूचर इज ब्राइट एंड स्ट्रेच इज बिफोर हिम. येल्लो वुड में जब वो जाएगा यानी कि जिस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे तो उस पर चलते हुए आपका फ्यूचर ब्राइट है, यानी कि आप जो डिसीजन लेंगे उसी पर तो डिपेंड है आपका फ्यूचर. ठीक है, तो इसलिए येल्लो वुड यहाँ पर आपकी एक नई उम्मीद, नई आशा को बता रहा है. नंबर फोर्थ वुड्स, वुड्स है द पोएम इज सेट इन द वुड्स. वुड्स यहाँ पे जंगल, एक सिंपल अगर वुड वर्ड है तो सिंपल वुड माने लकड़ी होती है, प्लूरल कर दें अगर वुड्स हो जाता है जंगल, जैसे गुड अच्छा और गुड्स माने सामान. ठीक है, तो ये डिफरेंस है. द पोएम इज सेट इन द वुड्स यानी कि जंगल में बनाई, सेट की गई है, बताई गई है, बिकॉज वी गेट एन इमेज ऑफ अ क्वाइट. जंगल ही क्यों ले, वुड ही क्यों ले, क्योंकि जब आपको कोई डिसीजन लेना होता है तो आप बिल्कुल शांत माहौल चाहते हैं, बिल्कुल क्वाइट प्लेस आप ढूंढते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे वुड्स को, वुड्स यानी कि जंगल को लिया गया है. प्लेस वेयर द स्पीकर इज लेफ्ट अलोन टू डिसाइड, देयर आर नो रोड साइन और प्रॉपर टू स्टॉप एंड आस्क फॉर डायरेक्शन. सिमिलरली देयर आर नो साइन इन द लाइफ डिजाइन टू हेल्प पीपल चूज देयर पाथ. जैसे कि जो ऑप्शन चुनना होता है उसमें आपका खुद का डिसीजन होता है, बाकी तो सिर्फ आपको सजेस्ट कर सकते हैं लेकिन चॉइस तो आपकी खुद की होती है. इसीलिए यहाँ पे वुड्स यानी कि शोर शराबे से, हर चीज़ों से परे एक शांत वातावरण यहाँ पे लिया गया है. ठीक है, देन लास्ट देयर इज अ होम असाइनमेंट आई प्रिपेयर फॉर यू माई डियर स्टूडेंट्स. आई होप यू गॉट द मीनिंग ऑफ द पोएम. What does, first question is there, what does the poet mean by yellow wood? As I told you, so let's check your knowledge. Second, which type of difficulty does he face? कौन सी difficulty उसके सामने आ रही थी, क्या नहीं कर पा रहा था वो. ठीक है, I hope you got the answer. Third question, what will the speaker be telling with the sigh? यानी कि एक चैन की सांस के साथ वो किस बात को बताएगा, और इसमें आप ये भी ऐड कर सकते कि किन को बताएगा, किन लोगों से वो क्या शेयर करेगा. ठीक है, सो आई थिंक यू गॉट द पॉइंट. व्हाई डू यू थिंक द स्पीकर विल साई, आपको क्यों लगता है कि वो बड़ी रिलीफ के साथ अपने एक्सपीरियंस को शेयर करेगा. हेयर आई एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ द दिस क्वेश्चन. आई होप यू गॉट द आंसर. नेक्स्ट फिफ्थ एंड द लास्ट, व्हाई डज द पोएट सेज एंड दैट हैज़ मेड ऑल द डिफरेंसेज. ये लास्ट लाइन है कि उसके बाद, एंड दैट हैज़ मेड ऑल द डिफरेंसेज, कि उसके बाद मेरी लाइफ में कितने सारे डिफरेंसेज हो गए जो शायद मैंने सोचे भी नहीं थे सिर्फ उस पाथ को सेलेक्ट करने से. सो दिस वर योर स्लाइड्स माई डियर स्टूडेंट्स. आई होप यू गॉट ऑल द थिंग्स, दैट मीन्स मैक्सिमम थिंग्स दैट आई ट्राई टू टेल यू विद द हेल्प ऑफ दीज स्लाइड्स. सो इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन कमेंट मी, यू कैन आस्क मी. So we will meet soon with the next slides. Next I'm just going to prepare the slides of, that means presentation of, so I think chapter number first from your second book. The name of the first chapter is The Lost Child. Okay, so soon I'll come again, I'll meet you again by taking the slide, by taking the presentation of chapter number first of your second book. Till that, goodbye.